Now today we'll create one more application that we first see the design of your database. Now in this database we have created a database with name called as MCA2. I think everyone is now can see that we have created a database called as MCA2, and into that we have created a table called as a student. Now when I click on this student table, you will find there is a four fields. The name of the table is student. See, the name of the table is student, and we have used the table field called as roll number, S name, that is student name, contact, and finally the address. So these are the four fields we have kept, and this is a primary key. When we have created, we have enrolled roll number as primary key. So everything, I think everyone knows why we put in a primary key, so that duplicate values will not be added. So repeated roll number of one will not be found again and again. Are you clear with this, how we have created this database, and then how we have created this table, and how we have added these fields? Yes? Yes, sir. Okay. Now we'll move further. Now we have only five records into our database. Now what we'll do is that we'll be adding a runtime record into this. And one second. We'll add a runtime record into this, and we'll see how this record has been inserted into the database. So today's session is only on inserting a record. We'll practice it for result table also. We'll practice it for student table also. So two example is more than enough for inserting a record, and we'll go for, if time permits, we'll go for displaying the same record after inserting also. Now I will create one. One second. Now what I will do is that we'll go for creating one, writing a program. We'll be inserting something into database, or called as a student table. We know that there are only four fields into this. That is roll number, S name, contact, and address. So this is integer, and there's three parts are nothing but your string parts. So we'll create one class into your database. So JDBC demo, I think so. Okay. Okay. So we have created a package called as JDBC demo. So right click, and I'm creating class like I have created student display. I will go for student insert. So right click, new, and we go for class. The name of class will be student insert. So very much clear about what operation we'll be doing. I am clicking on this public static void main because I want to have a main function in this program. So finish. Automatic class with main function will be created. Now here what we do is that we are using statement and prepared statement. So we have gone for the demonstration that whenever statement is being created, it is created in three ways. So prerequisite, I want to explain something, basic things, so that you have to keep in mind. So first main, statement. And second one is prepared statement. So when statement is used, statement is only used when there is a select query. Most probably it is used. You can use for insert update also, but it is not been recommended to use a statement for select query. Now prepared statement is basically used for insert operation, update operation, and delete operation. So these are the three things, three ways, for three reasons we basically go for prepared statement. And for only select query, we recommend to go for statement. So how this statement is created? So statement object is very simply created. Statement object is equal to con. So whichever thing that we have created, con dot create statement. Con dot create statement.
And then after that, stmt, that is statement object dot execute query. Query is for the purpose of select statement. So whatever query you write like just like select star from student. So when to use select query, that is most important. So select query is used basically for this one. So I am using this creating a statement STATE. So statement so con dot create statement of statement is being created like this, and we are passing a query after the object of statement is being created. So if it is not recommended, why we don't go for statement is that we are creating object of statement, and then after that we are asking directly to query, fire a query, and whenever we are firing that query, automatically the query is directly sent to your database. Now if this type of if there is an error in the query, it will not be identified at initial stage. It will be ping. The error will be generated by the database. Now it is always been preferred that the error side should be handled by the Java program, not by a database. So जब भी हम statement use करते हैं तो most probably क्या होता है कि query का जो error अगर आ जाए तो वो database को handle करना पड़ता है. Now in those situation it is always expected to go for prepared statement. Now prepared statement कैसे बनाया जाता है? It's very simple. Prepared statement same like this is equal to con. The connection जो हमने बनाया con dot prepare statement con dot prepare statement, and into this we are passing a query. Into this we are passing a query, and the query is always written like this. Insert. So but this is it is always prepared for prepare statement is always used for insert, update and delete. ये तीनों काम के लिए ये prepare statement use किया जाता है. And ये जो statement है ये हमेशा select query को ही prefer किया जाता है. So it's very clear. और दो statement हम जो बनते that is execute query. ये क्यों कब ये function कब use किया जाता है? जब आपके पास select statement होगा. Select query आप जब use करते तभी आपको ये use करते हैं. कौन सा? Select query. And select execute update कब use करते हैं? एग्जीक्यूट अपडेट नाम का ये फंक्शन कब यूज़ करते हैं? जब आपको इंसर्ट ऑपरेशन करना पड़ता है, अपडेट ऑपरेशन करना पड़ता है, या फिर डिलीट ऑपरेशन करना पड़ता है. सो एट दैट सिचुएशन यू आर यूजिंग दिस क्वेरी दैट इज एग्जीक्यूट अपडेट. सो दिस इज बेसिक डिफरेंस बिटवीन एग्जीक्यूट क्वेरी एंड एग्जीक्यूट update. So execute query is only preferred for select statement. Execute update is preferred for insert, update and delete. So insert, update, delete के लिए अब ये prefer किया जाता है. ये हमेशा जब भी use करते हैं, it is always expected to use statement. It is always preferred to use statement. और ये जब भी आप use करते हैं, it is always preferred to use prepared statement. ये ध्यान में रखना. ये अगर आपको ध्यान में आया तो इट इज़ नो इट इज़ वेरी सिंपल. सो स्टेटमेंट इज अ नेम ऑफ अ क्लास. प्रिपेयर स्टेटमेंट इज अगेन नेम ऑफ अ क्लास. सो वील बी यूजिंग दैट. सो अगर सिलेक्ट क्वेरी अगर यूज करेंगे तो वी आर क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट ऑफ स्टेटमेंट लाइक दिस दैट इज यूजिंग अ कॉन. सो कॉन क्या है? इट्स वेरी सिंपल. कॉन इज द थिंग बट अ कनेक्शन जिसको हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं. कॉन इज इक्वल टू ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन, और इसके अंदर हम वो कनेक्शन स्ट्रिंग लिखते हैं जो कनेक्शन के लिए यूज़ की जाती है. वी हैव ऑलरेडी सीन दिस हाउ इट इज़ बीइंग क्रिएटेड, एंड दिस ऑब्जेक्ट इज़ बेसिकली प्रेफरेबली यूज. ये कौन ऑब्जेक्ट हमेशा यूज़ किया जाता है फॉर द पर्पज ऑफ स्टेटमेंट ऑल्सो एंड फॉर द पर्पज ऑफ प्रीपेयर स्टेटमेंट. सो वेन एवर यू आर यूजिंग प्रीपेयर स्टेटमेंट फॉर द इंसर्ट स्टेटमेंट इट इज़ ऑलवेज रिटन लाइक दिस. इंसर्ट की क्वेरी ऐसी होती है कि इंसर्ट इन टू स्टूडेंट वैल्यूज इन टू ब्रैकेट. अभी मेरे पास चार फील्ड है, सो आई विल बी एटिंग क्वेश्चन मार्क कॉमा बिकॉज मेरे डेटाबेस के अंदर ये जो मैंने टेबल बनाया है डेटाबेस, देखो यहाँ पर चार फील्ड्स है, रोल नंबर, नेम, कॉन्टैक्ट एंड एड्रेस. सो दिस आर द फोर फील्ड्स, रोल नंबर, नेम, कॉन्टैक्ट एंड एड्रेस.
सो बेस्ड ऑन सेम थिंग आई हैव पुट इट फोर डिफरेंट वैल्यूज. नाउ यहाँ पर जब भी आप ये यूज़ करेंगे आपको ये बताना पड़ता है कि सपोज यहाँ पर मैं प्रीपेड स्टेटमेंट का ऑब्जेक्ट बनाऊँ, सपोज PST. सो ये क्वेश्चन मार्क मतलब क्या, ये ऑब्जेक्ट को पता होना ज़रूरी है. सो आपको यहाँ पर लिखना पड़ता है PST डॉट, जैसे ये डेटाबेस के अंदर रोल नंबर विल बी एक्सेप्टिंग ओनली इंटीजर, एस नेम विल बी एक्सेप्टिंग स्ट्रिंग, कॉन्टैक्ट विल बी एक्सेप्टिंग, अगेन हमने डिजाइन करते समय उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया तो टेक्स्ट बहुत बड़ा होगा तो हम इंटीजर नहीं कहेंगे, हम वैर कैर लिया है. सेम फॉर एड्रेस वी हैव यूज वैर कैर. सो यर इट इज टेक्स्ट, यर इट इज टेक्स्ट एंड यर इट इज टेक्स्ट. यर फॉर द रोल नंबर ओनली, फॉर दैट पर्पज वी हैव यूज ओनली द फंक्शन कॉल्ड एज इंटीजर. सो PST, दैट इज PST इज अ नेम ऑफ अ ऑब्जेक्ट डॉट सेट, इफ इट इज इंटीजर सेट इन एंड यू हैव टू गिव, ये इंटीजर कहाँ पर सेट करना है, ये क्वेश्चन नंबर वन है. सो आई विल से वन कॉमा, और जो भी मुझे वैल्यूज देने हैं मैं इसको कॉमा के बाद दूंगा. सो आई वॉन्ट टू गिव इट रोल नंबर एज 6, सो आई विल गिव इन, नो डबल कोट इज रिक्वायर्ड बिकॉज वो इंटीजर है. नाउ सेकेंड क्वेश्चन मार्क, सेकेंड क्वेश्चन मार्क मतलब क्या, यहाँ पर मेरा एस नेम है. सो आई विल बी यूजिंग PST डॉट सेट स्ट्रिंग, बिकॉज स्ट्रिंग मुझे सेट करना है. कहाँ पर करना है, सेकेंड नंबर क्वेश्चन मार्क, और वो क्या स्ट्रिंग चाहिए मुझे, तो यहाँ पर मैं एक लिखता हूँ एंड आई विल बी एंटरिंग. सो सपोज राजशेखर ऐसा मैं कोई नाम उसमें एंटर करने वाला. सो सेकेंड क्वेश्चन मार्क विल बी सम टेक्स्ट एंड वो टेक्स्ट स्ट्रिंग में है, इसके लिए वैसे उसको हमने डबल कोट में लिखा है. सेम वे थर्ड क्वेश्चन मार्क इज अगेन वॉट, इट इज कॉन्टैक्ट नंबर. सो थर्ड क्वेश्चन मार्क इज कॉन्टैक्ट नंबर. सो PST डॉट सेट स्ट्रिंग, सो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन मार्क कॉमा, अभी मैं यहाँ पर डबल कोट यूज़ करूँगा मोबाइल नंबर के लिए. सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये कॉन्टैक्ट नंबर मैंने डाल दिया एंड दिस इज नथिंग बट योर थर्ड क्वेश्चन मार्क. सेम वे फॉर फोर्थ क्वेश्चन मार्क आई एम राइटिंग समथिंग. सो फोर्थ क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पर मैं क्या चाहिए एड्रेस. सो मैं वहाँ पर बोलता हूँ सपोज ही इज़ फ्रॉम दिल्ली, सो दिल्ली मैंने डाल दिया. अभी ये मेरा काम हो गया. नाउ इट इज़ ऑल बीन सेट ऑटोमेटिकली ड्यूरिंग द ऑब्जेक्ट इज बीन क्रिएटेड ऑफ प्रीपेड स्टेटमेंट, ऑटोमेटिकली द क्वेरीज विल बी कंपाइल्ड एंड द वैल्यूज विल बी सेट एट द रन टाइम एंड देन आफ्टर दैट यू आर सेइंग PST डॉट, क्योंकि हम यहाँ पर अब इंसर्ट की क्वेरी कर रहे हैं, तो इंसर्ट की क्वेरी यूज़ कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर ये फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा. इट्स वेरी सिंपल. सो PST इज द नेम ऑफ ऑब्जेक्ट डॉट एग्जीक्यूट अपडेट, इतना ही बोलना है. और ये जब भी कोई एग्जीक्यूट होता है तो ये क्या करना है, अगर आपने एक रिकॉर्ड इंसर्ट किया तो ये हमेशा रिटर्न करेगा इंटीजर वैल्यू. तो ये यहाँ पर हम करेंगे INT रिजल्ट, कैच करेंगे ना उसने एग्जैक्टली कितने रिकॉर्ड को इंसर्ट किया. सो दिस नंबर विल बी स्टोर्ड इनटू योर वेरिएबल कॉल्ड एज अ रिजल्ट. सो इफ दैट रिजल्ट वेरिएबल, अगर वो रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ मतलब क्या, इफ इट इज ग्रेटर देन 0, इसका मतलब क्या, यानी वो रिकॉर्ड 0 से ज़्यादा मतलब एक रिकॉर्ड इंसर्ट किया, तो इसका मतलब आपका सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलन ये क्या बताएगा, रिकॉर्ड इंसर्टेड, अदरवाइज रिकॉर्ड इज नॉट इंसर्टेड. सो इट विल बी रिकॉर्ड इंसर्टेड अगर ये ग्रेटर देन 0 होगा. अगर वो नहीं होगा इसका मतलब क्या, एल्स पार्ट विल बी शोइंग यू लाइक दैट. सो एल्स में क्या आएगा, इट विज दैट इज़ नो रिकॉर्ड इंसर्टेड, नो रिकॉर्ड इंसर्टेड, यानी ये रिजल्ट सेट ही बताएगा. यानी जब भी आप PS प्रिपेयर स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करके तभी आपको ये इंटीजर प्रोवाइड करेंगे और वही इंटीजर चेक करेंगे, अगर इंसर्ट होगा है तो वैल्यू रिजल्ट की वैल्यू ज़्यादा रहेंगी, 0 नहीं, अगर 1 रिकॉर्ड होगा तो इट इज़ 1, सो 1 इज़ ग्रेटर दैन 0, ट्रू वैल्यू दैट इज़ रिकॉर्ड इंसर्टेड. अगर नहीं होगा तो बाय डिफॉल्ट जब भी कोई रिकॉर्ड इंसर्ट नहीं होता तो 0 इज नॉट ग्रेटर देन 0, फॉल्स कंडीशन विल बी एग्जीक्यूटेड. अगर आपने इंसर्ट नहीं हुआ होगा तो ये आपको डिस्प्ले करेगा. सो दीज आर द बेसिक स्टेप्स यू हैव टू कीप इन माइंड, व्हेन टू यूज एग्जीक्यूट क्वेरी, व्हेन टू यूज एग्जीक्यूट अपडेट, व्हेन टू यूज स्टेटमेंट, व्हेन टू यूज प्रीपेड स्टेटमेंट, एंड हाउ टू क्रिएट ऑब्जेक्ट ऑफ स्टेटमेंट. स्टेटमेंट का ऑब्जेक्ट डायरेक्टली यूज क्रिएट किया जाता है, उसके बाद जब भी हम एग्जीक्यूट क्वेरी करते हैं तो उसके अंदर हमें उस भेज देते हैं, यहाँ पर प्रिपेयर स्टेटमेंट में नहीं. एज सून एज यू आर क्रिएटिंग द ऑब्जेक्ट ऑफ प्रिपेयर स्टेटमेंट यू आर पासिंग द सपोज स्टेटमेंट STA
T-E-M-E-N-T, okay. So it is a prepared statement, ये नाम है prepared statement and function का नाम है prepare statement, ये ध्यान में रखना. So prepared statement is the name of class and we are using a function of that class, that is prepare statement. So we are not using ed here, so it is only prepare. So prepare statement, and we are initially, immediately we are passing that query into your what is called as into your object of your prepare statement. और ये जो भी question marks आप उसको use करेंगे, उसको आपको refer करना पड़ेगा कि उस जगह पर आपको क्या करना है. अगर integer होगा तो set int, अगर वो question mark में string values आपको pass करनी है, should be a set string. So set int and set string are been set. अगर चारों को, चार question mark use किए तो चारों को आपको set करना पड़ेगा. अगर आपने एक को भी नहीं use किया, comment डाल दी, तो वो run नहीं होगा. और उसके बाद you are using a query, that is अगर आपको query fire करनी है तो you have to use execute update. सो ये क्वेरी फायर हो जाएंगी एंड इट विल बी रिटर्निंग अ वैल्यू इन द फॉर्मेट ऑफ इंटीजर. तो अगर आपने एक इंटीजर वैल्यू को इंसर्ट करना है तो एक रिकॉर्ड यहाँ पर इंटीजर की वैल्यू वन हो जाएगी. अगर आपकी ये क्वेरी फेल हो गई तो ये आपको रिटर्न में वैल्यू जीरो देगा. तो क्वेरी फायर हुई तो वन आएगा, क्वेरी फायर नहीं हुई तो जीरो आ जाएगा. तो वही उसी चीज़ को हमने चेक किया है कि अगर वो वैल्यू जीरो से ज़्यादा है, मतलब क्या जीरो से ज़्यादा, मतलब वन टू थ्री फोर कुछ भी हो सकता है, अगर वो होंगी इसका मतलब हमारी क्वेरी फायर हुई है, डेटाबेस में वो रिकॉर्ड स्टोर किया है. एंड अगर नहीं हुई तो एल्स पार्ट विल बी शोन, रिकॉर्ड इज नॉट इंसर्टेड. सो आर यू क्लियर विद दिस? यस सर. ओके, तो हम यही कोड अभी यहाँ पर लिखेंगे, ये जो मैंने वही अभी मैं यहाँ पर लिखता हूँ. सो पब्लिक क्लास पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, अभी मैं यहाँ पर करता थ्रोज कीवर्ड यूज़ करता हूँ. थ्रोज क्यों? क्योंकि मुझे क्लास नॉट फाउंड एक्सेप्शन ये फायर हो सकती है, या फिर SQL एक्सेप्शन भी मुझे हैंडल करनी पड़ती है. अगर नहीं हुआ तो ये और एक एक्सेप्शन नाम की कोई क्लास है, मुझे उसको भी हैंडल करना पड़ता है. तो इसके वजह से मैंने थ्रोज कीवर्ड में यूज़ किया है. नाउ ये हुआ, मतलब क्या है इसका कहना है कि कि आपको एक चीज को लेना पड़ेगा, दैट इज इम्पोर्ट जावा डॉट SQL डॉट स्टार. ये अगर आपने लिया तो वो एरर जाएंगे. वन मिनट. आई एम सेविंग दिस पार्ट. ये कमेंट में मैंने वहां पर लिखा है कि आपको वो स्टेप समझ में आए इसके वजह से. So okay, now it is clear. Now in this section I will be writing something. So first step number one, आपको ये exam के हिसाब से मैं बता रहा हूँ. So step number one, what you have to do is, step number one बोलो, driver को, driver initiate करना है, driver initiation, initiation. And how it has been done? It is class dot for name, और इसके अंदर आपको वो initiate करना है. तो आपको कैसे लिखता है, जैसे अगर आप नो, मैं एक सिंपल बता दूँ, अगर JDBC यूज़ कर रहे हैं, देन टाइप वन यूज़ कर रहे हैं, तो टाइप वन के लिए सिंटैक्स आप कैसे लिखते हैं? इट इज़ JDBC, सॉरी इट इज़ लाइक दिस, सन डॉट JDBC डॉट ODBC डॉट JDBC ODBC ड्राइवर. ये मेरे ख्याल से आपने BCA में पढ़ा होगा. यस और नो? अभी हम टाइप थ्री यूज कर रहे हैं, क्योंकि अभी टाइप वन वर्जन एट वर्जन से बंद हो चुका है. सो नाउ वी आर यूजिंग टाइप थ्री. नाउ टाइप थ्री में कैसे लिखना है, वेरी सिंपल. ये सन है ना, यहाँ पर क्या यूज करते हैं हम, कॉम डॉट, देखो पहला वर्ड लोअर केस में, तो इट इज कॉम डॉट MySQL, बराबर है ना, क्या है MySQL है ना, कॉम डॉट MySQL डॉट JDBC डॉट लोअर केस में, बिकॉज ये पहला वर्ड लोअर केस में, हमने इसको लोअर केस में लिखा, ये लोअर केस में JDBC का है, तो इट इज़ MySQL ईयर, इट इज़ ODBC ड्राइवर, इट इज़ ईयर वी आर यूजिंग JDBC, एंड नाउ ईयर वी आर यूजिंग ड्राइवर. आया समझ में? यानी ये स्टेप नंबर वन हमने यूज़ किया. देखो पिछले वाला एग्जाम्पल में देखो हमने क्या यूज़ किया, इट इज़ कॉम डॉट MySQL डॉट JDBC डॉट ड्राइवर. ये मैंने कंपाइल किया, हमने कोड यार ये उस दिन किया था, तो ये देखो हमने कंपाइल किया, इसका मतलब ये एग्जीक्यूट हो रहा है. हमने वही यूज़ किया, कॉम डॉट MySQL डॉट JDBC डॉट ड्राइवर.
तो यहाँ पर हम इंसर्ट में वही यूज़ करेंगे, इट इज़ कॉम डॉट माई एसक्यूएल डॉट जे डी बी सी डॉट ड्राइवर। देखो यहाँ पर जे डी बी सी ओ डी बी सी ड्राइवर जो था वो अपर केस में लिखे थे, जे अपर केस में, ओ अपर केस में, ऐसा था बिकॉज फर्स्ट पैरामीटर, सेकेंड पैरामीटर, थर्ड पैरामीटर, जितने भी तीन डॉट से आ रहे थे वो सभी लोअर केस में थे एंड फोर्थ वन वॉज इन अपर केस, तभी ये जाके कनेक्ट होता था। सेम वे यहाँ पर भी आपको उसी तरीके से लिखना पड़ता है, इट इज़ कॉम डॉट माई एसक्यूएल डॉट जे डी बी सी डॉट एंड देन ड्राइवर इज रिटर्न इन अपर केस। तो ये हो गया आपकी वन। सो मैं इसको कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पर इसको डबल कोट के अंदर डाल देता हूँ। सो क्लास डॉट फॉर नेम कॉम डॉट एसक्यूएल माई एसक्यूएल डॉट जे डी बी सी, तो ये जब भी एक्सेप्शन थ्रो हो जाएगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा। सो मैं यहाँ पर अभी सिस्टम डॉट आउटपुट, सिस्टम डॉट आउट से मैं यहाँ पर थोड़ा सा सिंटेक्स लिखता हूँ, स्टेप वन इज़ कम्प्लीटेड। थोड़ा सा मैं अभी टाइपिंग का, सो ओके स्टेप वन इज़ कम्प्लीटेड। ओके सो माई स्टेप वन कम्प्लीटेड। जो कमेंट है इसको थोड़ा सा ओके। नाउ स्टेप नंबर टू, नाउ स्टेप नंबर टू क्या करना है अभी बोलो। कनेक्शन करना है, क्या करना है, कनेक्शन करना है। सो हाउ टू मेक अ कनेक्शन, वेरी सिंपल। तो मुझे यहाँ पर डिक्लेयर करना पड़ेगा ना तो मुझे क्या चाहिए, तो मुझे ये प्रोग्राम के लिए मुझे कनेक्ट करना है, मुझे डेटाबेस कनेक्टिविटी का प्रोग्राम करना है फॉर द पर्पस ऑफ इंसर्शन। हाँ सो आई नीड कनेक्शन क्लास, कनेक्शन कॉन ऐसा मैं ऑब्जेक्ट का नाम देता हूँ, इज इक्वल टू नल, ये इनिशिएट करता हूँ। सो कनेक्शन चाहिए, स्टेटमेंट एंड रिजल्ट, स्टेटमेंट नहीं चाहिए कि बिकॉज मेरे को यहाँ पर सिलेक्ट स्टेटमेंट है, मेरे को इंसर्ट करना है। सो मुझे क्या चाहिए, इट इज़ ऑलवेज रिकमेंडेड यूज प्रीपेड स्टेटमेंट। सो मैं ये कॉपी करता हूँ और ये यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, प्रीपेड स्टेटमेंट, पी एस टी नाम का ऑब्जेक्ट है, उसको मैं नल करता हूँ। और मुझे दिखाना नहीं स्क्रीन के ऊपर इंसर्ट होने के बाद, मुझे सिर्फ यही दो चीज़ें चाहिए। रिजल्ट सेट कब यूज़ करते हैं हम, जब हमें डिस्प्ले करना पड़ता है, तो मुझे यहाँ पर डिस्प्ले नहीं करना, मुझे सिर्फ रिकॉर्ड इंसर्ट करना है और एक मैसेज डिस्प्ले करना है, रिकॉर्ड इंसर्टेड, यस ये दो चीज़ें चाहिए। सो मैं अभी ये ऑब्जेक्ट को यूज़ करूँगा, दैट इज़ कॉन में यूज़ करूँगा, मैंने इसको इनिशियलाइज कर दिया, तो मैं इसको अभी क्रिएट करूँगा। How to create a class, how to create a connection. हमारा slowly slowly एक program हुआ तो भी चलेगा, but it should be very clear because ये program exam में पूछा जाता है. So, con, what is con? Con is nothing but an object of a connection. So, con is equal to driver manager dot get connection. ऐसा एक स्ट्रिंग है, ड्राइवर मैनेजर क्या होगा इसको, मैनेजर ओके, गेट कनेक्शन, वन सेकेंड ना, ये थोड़ा हैंग हो रहा है मेरा पीसी, देखो अभी डॉट गेट कनेक्शन, और हम इसके अंदर कुछ यूआरएल देते। देखो अभी ये मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि हमने इसमें पहले जैसे टाइप वन में हमने किस तरीके से किया था। सो अगर मैं टाइप वन यूज़ कर रहा हूँ जो आपने अंडर ग्रेजुएट में पढ़ा था, तो टाइप वन में आपने कैसे लिखा था मैं आपको ये बताता हूँ। तो आपने लिखा था जे डी बी सी अपर केस में कोलन ओ डी बी सी कोलन अने माय डी एस एन लिखा था, जो भी आपने डी एस एन बनाया था वो आपने लिखा था, बराबर है कि नहीं, यस यस बोलो, जे डी बी सी कोलन ओ डी बी सी कोलन, और जो भी डी एस एन आप बनाते थे ना डेटाबेस का एडमिनिस्ट्रेटिव टूल में जाके, उसका आप रेफरेंस यहाँ पर देते थे। अब टाइप थ्री में किस तरीके से लिखा जाता है, टाइप थ्री में, अब मैं टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टली आपको बताता हूँ कि टाइप थ्री में हम कैसे लिखते हैं। इट इज़ वेरी सिंपल, सो इट इज़ रिटन लाइक दिस। तो जैसे जे डी बी सी कोलन था, यहाँ पर भी हमने जे डी बी सी कोलन यूज़ किया। सो मेरे ख्याल से ये जे डी बी सी कोलन, देखो जे डी बी सी कोलन, दिस इज़ ओ डी बी सी कोलन, सो हियर इट इज़ एम बी ओ डी बी सी कोलन, ये डी एस एन है, तो ये हमारा डी एस एन है। ये डी एस एन कैसा है, बिकॉज आप यहाँ पर डेटा बेस को सर्च कर रहे, देखो ये लोकल होस्ट है और लोकल होस्ट के अंदर हमारा वो डेटा बेस है। वन सेकेंड, ये हैंग हो जा रहा है बिकॉज ये पाथ है उसका, लोकल होस्ट कोलन 6060 पोर्ट नंबर है जिसके ऊपर डेटाबेस कनेक्टिविटी होता है, और उसके अंदर वो MySQL MCA2 नाम का टेबल है। तो सेम वे
it is just same like this. This is JDBC colon ODBC colon MyDSN. Same way we are writing here JDBC colon first one. Here ODBC colon, it is यहाँ पर हम JDBC ODBC driver करें, यहाँ पर हम MySQL use करें, so it is MySQL. और ये DSN exactly database कहाँ पर है, तो हमारा exactly database कहाँ पर है, local host में 3036 port से आप उसके साथ interact कर सकते हैं, और मेरे database का नाम है MySQL. तो ये parameter आपको देने पड़ते हैं, plus आपको username देना पड़ता है double quote के अंदर, so whichever username it is there, you have to give it the username also, and here it is your password you have to provide. सो ये चीज़ों का डिफरेंस उन्होंने किया है, पर यहाँ पर ओपन डेटाबेस होने के वजह से यहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड नहीं होते, तो हमने उसको यूज़ नहीं किया. सो सेम थिंग विल राइट इट हियर इनटू दिस पैरामीटर. सो JDBC कोलन ODBC, सो इट शुड बी रिटन इन डबल कोट. ओके, नाउ इट इज़ क्लियर. इट इज़ JDBC colon MySQL colon localhost colon 3306 and it is the name of database MCA2 double quote mein username double quotes mein password and this is semicolon. Ye step number 2 aapne kiya. Now hum yahan pe display karenge step 2 completed. Step 2 completed. Now step number 3. अभी स्टेप नंबर थ्री मतलब क्या, आपको क्वेरी फायर करनी होंगी डेटाबेस के साथ, डेटाबेस इंटरैक्शन यूजिंग प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट. अभी कैसे करना है, सो सिंपली जैसे हमने प्रिपेयर स्टेटमेंट करना, सो PST इज इक्वल टू कॉन डॉट प्रिपेयर स्टेटमेंट इनटू दैट डबल कोट में हम लिखेंगे आई वांट टू इंसर्ट, सो इंसर्ट इनटू स्टूडेंट वैल्यूज इनटू ब्रैकेट तो यहाँ पर मेरे को चार पैरामीटर्स देने, तो फर्स्ट क्वेश्चन मार्क कॉमा सेकंड क्वेश्चन मार्क कॉमा थर्ड क्वेश्चन मार्क कॉमा फोर्थ क्वेश्चन मार्क. और इसके नीचे फर्स्ट क्वेश्चन मार्क मतलब क्या, जैसे हमने यहाँ पर लिखा है, हमने अभी मैं रिपीट नहीं करता हूँ, मैं उसको यहाँ पर डायरेक्टली पेस्ट करता हूँ. सो व्हाट इज, तभी भी करो, सो PST डॉट फर्स्ट पैरामीटर इट इज इंटीजर, सो सेट INT. ओके, देन इंडेक्स नंबर 1, देखो यहाँ पर बताएंगे इंडेक्स नंबर 1 इन पहला कॉलम आपको देना क्या वैल्यू उसकी, सो आई वॉन्ट टू गिव इट रोल नंबर 6. देन PST डॉट सेट स्ट्रिंग, तो इट इज सेकेंड पैरामीटर एंड वॉट एवर आई वॉन्ट टू पास सम नेम, सो आई विल से राजशेखर. देन सेम वे PST थर्ड क्वेश्चन मार्क मतलब क्या, सो इट शुड बी अगेन स्ट्रिंग, सो सेट स्ट्रिंग, सो इट इज थर्ड क्वेश्चन मार्क ऑन दैट थर्ड क्वेश्चन मार्क इज नथिंग बट अ कॉन्टैक्ट नंबर, तो मैं यहाँ पर इसको डबल कोट में लिखता हूँ, सो इट शुड बी सम कॉन्टैक्ट नंबर, सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये मुझे पता नहीं किसका नंबर है पर मैंने डाल दिया. ओके, देन PST डॉट सेट स्ट्रिंग, फोर्थ क्वेश्चन मार्क है मेरा और वो क्या है, मेरा एड्रेस है, तो मैं यहाँ पर डबल कोट में लिखता हूँ वो न्यू दिल्ली का है, सो न्यू दिल्ली ऐसा मैं दिखता हूँ. अभी मेरा काम खत्म हो चुका है ना, मुझे क्वेरी को फायर करना पड़ेगा, सो फॉर दैट पर्पज इट इज़ PST डॉट execute execute query update na sir execute update yeah, execute yes execute good kuch galti achhi hoti hai okay. सो वेन एवर आई एम रनिंग दिस वन, सो इट विल 100% यहाँ पर एक इंटीजर होगा जिसके हम बोलेंगे सपोज रिजल्ट नाम देंगे हम उसको, या फिर कुछ भी जो चाहिए आपको देंगे, वेरिएबल देंगे. सो रिजल्ट इज इक्वल टू, यानी ये जब भी एग्जीक्यूट होगा अगर रिकॉर्ड इंसर्ट होगा यानी क्वेरी सक्सेसफुली फायर हुई तो वैल्यू 0 से ज़्यादा होंगी, अगर नहीं एग्जीक्यूट हुई तो द रिटर्न विल बी वैल्यू विल बी 0. सो यही चीज़ को हमने यहाँ पर इफ स्टेटमेंट से, मैं फिर से रिपीट नहीं करूँगा, मैं वही स्टेटमेंट को कॉपी करता हूँ यहाँ पर डाल देता हूँ, सो इट बिकम्स वेरी सिंपल फॉर अस टू राइट एंड रन दिस कोड. सो ओके,
ये हमारा काम हो चुका है, प्रोबेबली एवरीथिंग इज ओके एंड आई विल रन दिस प्रोग्राम. सो हमारा एक और एक काम रहा है, दैट इज स्टेप नंबर 4. तो अब काम होने के बाद सब कुछ क्लोज करना चाहिए. सो यस, स्टेप नंबर 4 हम इस तरीके से लिखेंगे. सो क्लोज कनेक्शन एंड स्टेटमेंट, जिसको हम प्रिपेयर स्टेटमेंट भी बोलते हैं. सो STATEMENT स्टेटमेंट. सो हम कैसे लिखेंगे, हम यहाँ पर ट्राई लिखना बहुत ज़रूरी है और कैच भी उसके लिए बहुत ज़रूरी है. सो ट्राई कैच विद SQL एक्सेप्शन, SQL शुड बी रिटन इन अपर केस, सो ई एंड सम पैरेंथेसिस. तो हम उसमें कुछ लिखेंगे नहीं, बस यहाँ पर हम सब कुछ को क्लोज कर देंगे. Reachable exception. So we have started with parenthesis over here. Ye kaha par hai? Yeah. Okay. So this is try. This is catch. So PST dot close. जो सबसे last में open किया होता है उसको सबसे पहले close करना पड़ता है. जो सबसे पहले होता है उसको बाद में close किया जाता है. So con dot close. And this is semicolon. ओके, सो ये ट्राई कैच हो चुका है. अगर एरर आए तो विल डिस्प्ले सम एरर लाइक दिस. सो यहाँ पर हम डालेंगे, सो ई बस इतना ही लिखेंगे, ई डॉट गेट एरर कोड या फिर गेट मैसेज बोला तो भी चलता है, तो आपको समझ में आएगा. सो दिस हाउ इट इज़ बीइंग कंप्लीटेड इन 4 स्टेप्स एंड नाउ विल सी इनटू डेटाबेस कि वहाँ पर रिकॉर्ड नंबर 6 है क्या नहीं. पहला ये 6 रोल नंबर है क्या नहीं, तो फर्स्ट विल बी इनिशिएटिंग इनटू डेटाबेस. यहाँ पर एग्जैक्टली है क्या वो, वन सेकेंड, रिकॉर्ड मेरे ख्याल से नहीं है हमारे पास. ओके, देयर आर ओनली 5 रिकॉर्ड्स. नाउ विल रन दिस प्रोग्राम, राइट क्लिक, रन जावा प्रोग्राम. Step 1 completed. Oh my god, exception, access denied for the user. Okay, user name root hai na, yahan par humne root aur yahan par password mein kuch nahi tha. Dekho itna hoshiyar hai ye. So right click, run. So step 1 completed, step 2 completed, insert record inserted. Okay, यानी अभी हम डेटाबेस में देखेंगे कि सचमुच से हमारा डेटाबेस में आ चुका है क्या नहीं. सो विल रिफ्रेश अगेन इट. ओके, आया राजशेखर विद सम मोबाइल नंबर एंड इज फ्रॉम दिल्ली. आया, रिफ्रेश करना बहुत जरूरी है. ओके, डज एवरीवन गॉट हाउ दिस वी हैव इंसर्टेड इनटू डेटाबेस एंड हाउ व्हाट टाइप ऑफ रिकॉर्ड वी आर रिसीविंग द मैसेज फ्रॉम दिस. यस, यस सर, यस सर, यस सर. अभी इस प्रोग्राम, ओके, यस यस, अभी क्या करेंगे हम इस प्रोग्राम को थोड़ा एक्सटेंड करेंगे. अभी क्या एक्सटेंड करना है हमें इसको, हमें क्या करना है अभी डिस्प्ले होने के बाद, अगर इंसर्ट होने के बाद तो हमें डिस्प्ले करना है कि सचमुच वो सब रिकॉर्ड इंसर्ट हुए क्या नहीं. सो अभी हमें क्या चेंज करना पड़ेगा, तो मुझे इंसर्ट यूज़ करना है तो आई हैव टू यूज़ स्टेटमेंट. स्टेटमेंट STATEMENT स्टेटमेंट ST इज इक्वल टू नल, ऐसा मैं डिक्लेयर करता हूँ. ओके, ये कोड में हम कुछ चेंज करने वाले नहीं. अभी इंसर्ट हो चुका है, सब कुछ हो चुका है. अभी दिस इज अ कोड आई विल बी राइटिंग फॉर डिस्प्ले, डिस्प्लेइंग रिकॉर्ड, उसी में ही हम लिख रहे हैं. मी कॉल इट एट स्टेप नंबर 5 नाउ. नाउ स्टेप नंबर 4 हमारी क्या रहेंगे, स्टेप 4 डिस्प्ले ऑल रिकॉर्ड्स.
तो किस तरीके से होगा? अभी मैंने स्टेटमेंट को इनिशियलाइज किया, अभी स्टेटमेंट बना रहा हूँ. सो एसटीएमटी ये मेरा ऑब्जेक्ट का नाम है स्टेटमेंट का. सो इट इज़ ओनली एसटी. हाँ मैंने सो मैं यहाँ पर नाम चेंज करता हूँ एसटीएमटी, ध्यान में आएगा स्टेटमेंट. सो स्टेटमेंट एसटीएमटी इज इक्वल टू कॉन कनेक्शन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट. एंड वो क्वेरी फायर नहीं करता इमीजिएटली, तो हमें सिर्फ सेमी कोलन देके बंद करना है. नाउ स्टेटमेंट एसटीएमटी डॉट एग्जीक्यूट व्हाट क्वेरी के अपडेट बोलो. क्वेरी क्वेरी एग्जीक्यूट क्वेरी, और यहाँ पर क्वेरी लिखने पड़ेंगे. तो क्वेरी क्या, क्वेरी क्या हमारी, सिलेक्ट सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट इज द नेम ऑफ माई टेबल. ओके, ये जब भी क्वेरी फायर होंगी तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर तो आने चली चाहिए यहाँ पर रिजल्ट सेट. सो रिजल्ट सेट ऐसा जो है, सो इट इज रिजल्ट सेट आर एस टी, बराबर है कि नहीं? रिजल्ट सेट यूज़ करते हैं नाम. यस. ओके, तो ये जब भी हम कुछ चीज़ें यूज़ करेंगे तो हमें पहले इनिशियलाइज ऊपर करना पड़ेगा. सो आर एस टी इज इक्वल टू नल. तो जब भी हम स्टेटमेंट यूज़ करेंगे तभी जाके हमें रिजल्ट सेट यूज़ करना ही पड़ेगा, तो क्योंकि कैच करना है ना उसको बफर को. तो ये आपने क्या आर एस टी में स्टोर कर दिया. अब यहाँ पर हम वाइल लूप यूज़ करेंगे. सो वाइल नेविगेट करना है, अभी रिजल्ट सेट में सब कुछ आ चुका है. सो आर एस टी, आर एस टी मतलब क्या, एक टेम्पररी बफर जिसके अंदर क्वेरी फायर करने के बाद सब रिकॉर्ड आके स्टोर हो जाते हैं. सो आर एस टी डॉट नेक्स्ट नाम के फंक्शन से हम चेक करेंगे कि उसके अंदर कुछ है क्या नहीं. अगर होगा तभी जाके लूप के अंदर वो एंटर करेंगे, अदरवाइज इट विल नॉट एंटर इन टू लूप. अभी मुझे यहाँ पर क्या करना है, आई विल बी डिस्प्लेइंग ऑल रिकॉर्ड्स. सो विल राइट लाइक दिस. रिकॉर्ड और एक ही लाइन में हम सब कुछ डिस्प्ले करेंगे. सो वन सेकेंड. ओके, मुझे डिस्प्ले करना है. सो आई विल डिस्प्ले इन सिंगल रो. सो सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एल एन एंड आई वॉन्ट टू डिस्प्ले इट इन अ वेरी सिस्टमेटिक वे. ये तो डिस्प्ले करने के बाद स्लैश एन से नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा. अभी हम यहाँ पर क्या दिखाना है. सो आई वॉन्ट टू डिस्प्ले इन अ फॉर्मेट ऑफ लाइक दिस. आई वॉन्ट टू डिस्प्ले रोल नंबर, देन आफ्टर सेम स्पेस आई विल सेम स्टूडेंट नेम एंड आई वॉन्ट टू डिस्प्ले कॉन्टैक्ट डिटेल्स. सो कॉन्टैक्ट डिटेल्स एंड आई वॉन्ट टू डिस्प्ले इज एड्रेस. ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाना है. सो एड्रेस एंड दिस इट्स कॉलम. अब ये हर बार रिपीट हो जाएगा, तो मुझे क्या करना है, इसको उठाना है और इसको सबसे पहले यहाँ पर टॉप में डाल देना है. सो ये एक ही बार एग्जीक्यूट हो जाएंगे और उसके बाद मेरा रिकॉर्ड नीचे आना चालू हो जाएगा. सो यहाँ पर मैं ऐसा करता हूँ सिस्टम डॉट आउट एंड नाउ आई एम एडिंग लाइक दिस. सो आर एस टी डॉट वॉट हाउ टू एक्सेस द रिजल्ट सेट वैल्यूज. कैसे एक्सेस करते हैं हम यहाँ पर, हाँ इट इज़ गेट इंट. इफ यू वॉन्ट टू एक्सेस इंटीजर इट इज गेट स्ट्रिंग. अगर स्ट्रिंग यूज करना है तो इट इज स्ट्रिंग, दैट इज गेट स्ट्रिंग. तो आपको डेटाबेस के फील्ड्स पता होना बहुत जरूरी है कि आपका वो इंटीजर का क्या. सो फर्स्ट जो मेरा कॉलम है दैट इज इंटीजर. सो गेट या फंक्शन से आप उसको रिट्राइव करेंगे. सो गेट इंट और उसको आपको बताना पड़ेगा व्हाट इज द इंडेक्स नंबर ऑफ दैट टेबल. ओके, प्लस कॉन्केट करेंगे हम कुछ स्पेस, देन सेकंड वन दैट इज गेट स्ट्रिंग एंड इट इज कॉलम इंडेक्स नंबर नंबर टू. सेम वे प्लस करेंगे हम कुछ चीज़ों को स्पेस कॉन्केट करेंगे एंड देन प्लस देन अगेन थर्ड स्ट्रिंग. सो आई वांट टू डिस्प्ले माई मेल दिस ऑल्सो. सो प्लस डबल कोट में कुछ स्पेस एंड देन अगेन फोर्थ स्ट्रिंग दैट कंटेंस एड्रेस. ऐसे मैंने यहाँ पर डाल दिया एंड लास्ट ये यहाँ पर से चालू हो चुका है, यहाँ पर ख़त्म हो गया. आई एम क्लोजिंग दिस पैरेंथेसिस एंड पुटिंग अ सेमी कोलन ओवर देयर. सो एवरीथिंग विल बी सो
int first, second, third and fourth. ये क्या है, यहाँ पर एक plus sign रहा है मेरा, so okay. Now everything will be displayed. और मुझे ऐसा ही चाहिए तो हम उसको थोड़ा सा अलाइनमेंट स्टार्ट में ही करेंगे, तो देखेंगे कैसा हो रहा है क्या. यहाँ पर भी स्पेस ऐड करेंगे, यहाँ पर स्पेस ऐड करेंगे, एंड आई पुट ये होने के बाद स्लैश एन, सो ऑल रिकॉर्ड विल बी इंसर्टेड. और उसके बाद रिकॉर्ड शुड बी डिस्प्लेड होना, ये प्रिंट लाइन से और नेक्स्ट लाइन को आ जाएगा. सो मैं अभी इसको रन करता हूँ. अभी मेरी फर्स्ट क्वेरी फायर नहीं होगी बिकॉज ये रिकॉर्ड मैंने ऑलरेडी इंसर्ट किया. तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, रोल नंबर 7 यूज़ करता हूँ एंड मिस्टर ऐसा लिखता हूँ, मिस्टर राजशेखर. और यहाँ पर थोड़ा सा मोबाइल नंबर भी चेंज करता हूँ तो रिकॉर्ड हो जाएगा. दिल्ली की जगह पर अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ न्यू, यहाँ पर मैं लिखता हूँ नागपुर. दैट्स इट, राइट क्लिक रन. नाउ सी यू आर गेटिंग फर्स्ट राजशेखर एंड मिस्टर राजशेखर. आफ्टर इंसर्टिंग द रिकॉर्ड इज बीन डिस्प्लेड. सो रिकॉर्ड इंसर्ट भी होगा हमारा और उसके बाद हमने उसको स्क्रीन के ऊपर दिखाया भी. सो मिस्टर राजशेखर फ्रॉम नागपुर इज बीन डिस्प्लेड. अगर मैं ये प्रोग्राम को फिर से एक बार रन करता हूँ, बिकॉज अभी ये मेरा प्राइमरी की मैंने असाइन की उसको, तो ऑलरेडी 7 रोल नंबर है, पर स्टिल अगर मैंने उसको रन किया, नाउ इट विल शो मैट, इट विल शो मी एन एरर, अ डुप्लीकेट एंट्री 7 फॉर अ की प्राइमरी. ऐसा वो उसने जनरेट किया. क्यों किया? बिकॉज प्राइमरी की का वायलेंस किया हमने किया है. सो दैट थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड वेन एवर यू आर एंट्रिंग समथिंग, यू हैव टू कीप इन माइंड द प्राइमरी कीज आर नॉट बीन टैकल. सो मिस्टर राजशेखर, सो मिस्टर राज हम एंटर करेंगे एंड देन यू विल फाइंड अगेन द रिकॉर्ड इज बीन इंसर्टेड एंड इट विल बी डिस्प्लेड ऑन अ स्क्रीन. सो रिकॉर्ड इंसर्टेड and you will be getting record like this. So Mr. Raj has been entered as his mobile number and he's from again from Nagpur. So are you clear with this? Yes sir. Bahut hi simple tarike se humne kiya. Yes sir. Now we'll go for another example. Mere paas time hai aur 15 minute. Okay. Now the same program we have done for displaying result like this. Okay. सो ये हम डिस्प्ले करने का लॉजिक है. तो अभी यही लॉजिक को हम यूज़ करेंगे फॉर द पर्पज ऑफ इंसर्टिंग द मार्क्स एंड गेटिंग व्हाट वी कॉल्ड एज एन आउटपुट, दैट इज कैलकुलेट करके आपको हर एक का रिजल्ट भी कैलकुलेट करके बताना है. सो कैन यू डू दिस एग्जांपल एट होम, क्योंकि 15 मिनट में होगा क्या, क्या लग रहा है आपको, होगा? ओके हो सकता है. यस करना है फिर. ओके करेंगे, अभी मैं बहुत फास्ट में करूँगा. So I am saying result insert, ऐसा मैं उसको नाम देता हूँ. So it's very simple for us to analyze. Okay, public static void main and finish. अभी ये मैंने टेबल है, मैं बहुत सही फास्ट में यूज़ करता हूँ अभी, ये मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा अभी. यहाँ पर हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए, ये चार चीज़ें चाहिए, मैंने कॉपी कर दी, यहाँ पर डाल दी. अभी ये एरर थ्रो करेगा, क्यों थ्रो करेगा, बिकॉज हमने ये स्टेटमेंट यूज़ नहीं किया. वॉट इज़ दैट, एसक्यूएल को हमने इनहेरिट नहीं किया. सो आई नीड टू इम्पोर्ट, सो इट इज़ ऑलरेडी बीन इम्पोर्टेड बिकॉज मैंने वो डायरेक्टली फेच कर दिया. यह हमेशा एक्सेप्शन थ्रो करेगा, तो मैंने थ्रोज कीवर्ड यानी मेन फंक्शन में ये तीनों एक्सेप्शन को हैंडल करना है. सो मैं यहाँ पर वो मेन फंक्शन को, क्लास को नहीं लगा सकते, ये मेन फंक्शन को ही लगाना पड़ता है. सो ओके, नाउ स्टेप नंबर 1 तो सेम रहेगा, स्टेप नंबर 2 भी सेम रहेगा. There is no change in step 1 and step 2. क्योंकि आपको डेटाबेस कनेक्टिविटी करनी पड़ेगी और आपको वो स्पेसिफिक डेटाबेस के अंदर जाना पड़ेगा. सो अभी तक हमने ये दो स्टेप कॉमन है, क्योंकि वही टेबल डेटाबेस के साथ आप इंटरेक्ट कर रहे हैं. सो उसके अंदर वो वाला टेबल है, दैट इज समवट डिफरेंट. अभी मुझे क्या करना है, इंसर्ट करना है. सो स्टेप नंबर 3 यहाँ से यहाँ तक सेम. देखो मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, कोई चेंज नहीं है. लॉजिक विल नॉट डू चेंज, ओनली हियर इंसर्ट इन टू वॉट, टेबल का नाम क्या है हमारे, वॉट इज द नेम ऑफ माई टेबल नाउ, स्टूडेंट, स्टूडेंट नहीं, स्टूडेंट अभी वो रिजल्ट का कर रहे हैं ना हम, इट इज रिजल्ट टेबल वी हैव क्रिएटेड. एक अलग टेबल हमने बनाया था उस दिन, रिजल्ट टेबल बनाया था, उसके अंदर हमने देखो अभी दिस इज MySQL और इसमें MCA टेबल डेटाबेस के अंदर
हमने दो टेबल बनाए थे, एक स्टूडेंट का जो हमने ये वाला रोल नंबर नेम कॉन्टैक्ट करिए था, और मैंने रिजल्ट को क्लिक करने के बाद इट इज़ एस रोल नंबर एस नेम सब्जेक्ट 1 2 3 4 5, तो ये टेबल अलग है, द नेम ऑफ द टेबल इज रिजल्ट एंड इट कंटेन्स सम डिफरेंट फील्ड्स, सो इट इज़ इंटीजर, इट इज स्ट्रिंग एंड इट दिस ऑल फील्ड्स आर इंटीजर, सो 6 सब्जेक्ट के S1, S2, S3, S6 सब्जेक्ट सब इंटीजर्स में लिए थे, बस एस नेम एक टेक्स्ट में था, रोल नंबर अगेन इंटीजर में था, तो टू ओवरऑल कितने फील्ड्स है, 6 एंड टू 8 फील्ड्स आर देयर, सो विल एंटर हियर, इंसर्ट इन टू रिजल्ट, टेबल का नाम क्या है, रिजल्ट, अभी कितने हो जाएंगे, 4 है तो और 4 आने चाहिए हमारे पास, 4 और क्वेश्चन मार्क्स, सो ओवरऑल देर विल बी 8 क्वेश्चन मार्क्स, सो यस वो नीचे वैल्यू पास करने की जगह क्वेश्चन मार्क की जगह डायरेक्ट कर सकते हैं ना, कौन सा यहाँ पर, हाँ नहीं नहीं प्रिपेयर स्टेटमेंट में नहीं कर सकते, अगर आपने स्टेटमेंट यूज किया तो स्टेटमेंट में आपको डायरेक्ट वैल्यूज दे सकते हैं, बट इन प्रिपेयर स्टेटमेंट यू हैव टू सेट एट रन टाइम वैल्यूज दैट इज थ्रू सेट इंटीजर एंड सेट स्ट्रिंग टू द करस्पॉन्डिंग प्रिपेयर स्टेटमेंट ऑब्जेक्ट, स्टेटमेंट में आप डायरेक्टली क्वेरी लिख सकते हैं बट उसके प्रॉब्लम्स होते हैं कि वो फायर करता है और उसके बाद आपको डेटाबेस को हैंडल करने पड़ते हैं, इट इज़ ऑलवेज रिकमेंड वेन एवर यू गो फॉर इंसर्ट अपडेट एंड डिलीट, इट इज़ ऑलवेज रिकमेंड टू गो फॉर प्रिपेयर स्टेटमेंट, और प्रिपेयर स्टेटमेंट में आप डायरेक्टली वैल्यूज नहीं प्रोवाइड कर सकते, आपको नेक्स्ट स्टेप में वो लिखना ही पड़ता है, ओके अगर दोनों वैल्यू इंटीजर होंगी तो सेट इंट में दोनों वैल्यू डाल सकते हैं क्या? हाँ डालते हैं, मैं बताता हूँ आपको कैसे डालते हैं, जैसे रोल नंबर 1 रोल नंबर 2 3 तीन रिकॉर्ड हमने डाले तो चौथे फोर्थ रिकॉर्ड से हम चालू करेंगे, सो इट इज़ रोल नंबर 4 एंड देन आई विल बी एंटरिंग सपोज राज विल बी द नेम ऑफ द कैंडिडेट सेकेंड, क्योंकि पहला इंटीजर है सेकेंड इंटीजर ना, अभी मैं मार्क्स डालूंगा इसके सबके, सो थर्ड क्वेश्चन मार्क विल बी कंटेनिंग सम मार्क्स, तो अगर यहाँ पर मैं लिखता हूँ 66 मार्क्स थर्ड सब्जेक्ट, फोर्थ सब्जेक्ट विद 76 मार्क, फिफ्थ सब्जेक्ट अभी फिफ्थ कॉलम यानी 1 2 3 इट इज शुड बी 86 मार्क्स, सिक्स्थ कॉलम विद 90 मार्क्स, सेवेंथ कॉलम यानी कितने सब्जेक्ट होगा, अभी एक होगा 2 3 4 5 और मेरा लास्ट रहेगा अभी, ओके तो ये कॉलम नंबर 7 कॉलम नंबर 8, अभी ये कॉलम नंबर 7 कॉलम नंबर 8 मतलब क्या, देखो यहाँ पर दिस इज कॉलम नंबर 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, सो 6 सब्जेक्ट विल बी इन कॉलम नंबर 8, तो उसी तरीके से हमने नंबर 1 विल बी इंटीजर यानी रोल नंबर, नंबर 2 फील्ड विल बी स्ट्रिंग दैट इज सम राज शेखर ऐसा कुछ नाम देंगे हम उस स्टूडेंट को, सो राज शेखर विल बी द नेम ऑफ दिस दैट इज स्ट्रिंग, सो दैट इज सेकेंड वन, थर्ड वन, फोर्थ वन, फिफ्थ वन, सिक्स्थ सेवेंथ एंड एट्थ कॉलम, सो थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ, और ये सभी इंटीजर्स है क्योंकि ये सब कुछ हमने इंटीजर स्टोर करके रखा है, सो इट इज़ ऑलवेज सेट इंट, तो हमने ये डाल दिया रिजल्ट में डाल दिया, एग्जीक्यूट अपडेट सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलम रिकॉर्ड इंसर्टेड एंड नहीं हुआ है तो नो रिकॉर्ड इंसर्टेड, और यहाँ पर हमने ऑलरेडी लॉजिक लिखा था डिस्प्ले करने के लिए, कॉपी करता हूँ मैं, यहाँ पर मैं लिखता हूँ डिस्प्ले लॉजिक, सो देखो डिस्प्ले का लॉजिक बहुत सिंपल है, क्वेरी लिखिए सिलेक्ट स्टार फ्रॉम रिजल्ट, रिजल्ट सेट बनाया है स्टेटमेंट को यूज़ किया एसटीएमटी, तो यहाँ पर एसटीएमटी है, एग्जीक्यूट क्वेरी को फायर किया, रोल नंबर नेम एंड ऑल सब्जेक्ट्स हमने लिए, टोटल कैलकुलेट किया डबल परसेंटेज में लिया है, रिजल्ट सेट कुछ वेरीफाई किया और यह हमने डिस्प्ले कर दिया है, एंड फाइनली हमारा काम ख़त्म होने के बाद हमको सब कुछ क्लोज करना है, तो ये स्टेप नंबर 4 में लास्ट स्टेप में हम उसको दिखा देंगे, सो अगेन स्टेप क्लोजिंग यहाँ पर मैं सबको डाल दिया, सो कंट्रोल ए इसको फॉर्मेट करता हूँ सिस्टमेटिक सोर्स फॉर्मेट, नाउ सी दिस इज स्टेप नंबर 1, दिस इज स्टेप नंबर 2, ये सभी डेटाबेस के लिए कॉमन होती है, स्टेप नंबर 3 में हमने सिर्फ इंसर्ट कर दिया है,
डेटाबेस के हमने हमने इंसर्ट किया है. नाउ स्टेप नंबर फोर्थ हमें डिस्प्ले भी करना है. सो इट इज स्टेप फोर दैट विल बी डिस्प्लेइंग समथिंग. एंड स्टेप नंबर फाइव सब काम हो चुका है. सो स्टेप फाइव इज नथिंग बट क्लोजिंग माई डेटाबेस. तो मेरे ख्याल से ये सबको समझ में आया है. तो हमने यहाँ तक ये सबको पता है हाउ टू डू दिस ड्राइवर बीन कनेक्टेड, हाउ टू कनेक्ट टू द डेटाबेस. और यहाँ से आपका काम हो चुका है. तो आपको इंसर्ट करना है, वी हैव रिटन अ क्वेरी इन टू प्रिपेयर स्टेटमेंट एंड ही वी हैव पास दोज पैरामीटर टू ऑल क्वेश्चन मार्क्स. वी हैव एग्जीक्यूटेड दैट क्वेरी दैट इज पी एच टी डॉट एग्जीक्यूट क्वेरी एंड वी हैव फेच द रिजल्ट इन द फॉर्मेट ऑफ इंटीजर. अगर रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ मतलब कुछ तो भी हुआ है, द वैल्यू ऑफ इट रिजल्ट विल बी इंक्रीमेंटेड टू एनी नंबर. तो वन रिकॉर्ड इंसर्टेड सो वन विल बी डिस्प्लेड, मैसेज विल बी डिस्प्लेड. नाउ आफ्टर दैट आई वॉन्ट टू डिस्प्ले एवरीथिंग ऑन अ स्क्रीन. सो मैंने क्वेरी फायर करनी है. सो द क्वेरी इज इनिशिएटेड लाइक दिस. नाउ फॉर दैट पर्पज आई नीड टू यूज स्टेटमेंट. सो ऑलरेडी स्टेटमेंट को मैंने ऊपर इनिशियलाइज किया है. तो स्टेटमेंट इज नथिंग बट एग्जीक्यूट क्वेरी एंड वी आर पासिंग दैट क्वेरी इन टू रिजल्ट सेट, स्टोरिंग दिस वैल्यू इन टू टेम्पररी बफर कॉल एज अ रिजल्ट सेट. लोकल वेरिएबल्स लिए है डिस्प्ले करने के लिए क्योंकि आई वॉन्ट टू डू सम मैनिपुलेशन, दैट इज आई वॉन्ट टू कैलकुलेट टोटल मार्क्स एंड परसेंटेज ऑफ ऑल सब्जेक्ट्स. एंड यूजिंग दिस आई हैव डिस्प्लेड एवरीथिंग ऑन अ स्क्रीन. अब मैं रन करता हूँ इसको. नल पॉइंटर एक्सेप्शन. सर रोल नंबर चेंज नहीं किया. पॉइंटर एक्सेप्शन वो बता रहे क्या प्रॉब्लम आया इसको. नल पॉइंटर एक्सेप्शन लाइन नंबर 51 एग्जीक्यूट क्वेरी. और क्रिएट स्टेटमेंट हमने नहीं किया ना. पी स्टेटमेंट एसटीएमटी इज इक्वल टू कॉन डॉट क्रिएट स्टेटमेंट लिखा नहीं था ना हमने. हमने डायरेक्टली फायर किया तो अभी हो जाएगा, नो प्रॉब्लम. मैं भूल गया, आपने भी बताया नहीं मुझे किसने. सो जब भी हम कोई बनाते तो फर्स्ट स्टेटमेंट जैसे प्रिपेयर स्टेटमेंट होता है उसी तरीके से क्रिएट स्टेटमेंट भी हमें यूज़ करना पड़ता है. वन सेकेंड, आई वॉन्ट टू रिमूव दिस कमेंट पार्ट. थोड़ा डिफिकल्ट होता है, फॉर्मेट सही तरीके से करता हूँ. सो इट इज़ वेरी सिंपल, सोर्स एंड गो फॉर फॉर्मेट. सो एवरीथिंग विल बी क्लियर इन फ्रंट ऑफ यू. तो ये हमने स्टेप वाइज भी डिफाइन किया कैसे है. सिर्फ मेरा क्या रहा था अभी यहाँ पर, मैंने ये स्टेटमेंट का ऑब्जेक्ट नहीं बनाया, उसको ये समझ में नहीं आया कि ये करना है इसका ये है कौन. ओके, सो द एरर वाज रिजल्ट में अंदर आया था नल पॉइंटर एक्सेप्शन. सो दैट वाज बीन डिस्प्लेड डायरेक्टली इन फ्रंट ऑफ मी.
देखो ना, एवरीथिंग विल बी ओके. व्हाट इज दैट? डुप्लीकेट की 5 प्राइमरी की. ओके, ओ हमने इंसर्ट 5 किया. ओके, विल पुट 6th रिकॉर्ड एंड विल से ओनली शेखर ओवर देयर. ओके, सो नाउ इट विल बी रनिंग. नो सी, विल बी सभी के रिकॉर्ड्स आ चुके. सो स्टेप नंबर 1 कंप्लीटेड, स्टेप 2 कंप्लीटेड, देन रिकॉर्ड कंप्लीटेड, रिकॉर्ड इंसर्टेड, हमने मैसेज आया. स्टेप नंबर 3 दैट इज कंप्लीटेड. फोर्थ में हमने सब रिकॉर्ड दिखा, जैसे सचिन का परसेंटेज मार्क्स, विजय के परसेंटेज मार्क, राज के, राजशेखर दो बार डाल दिया हमने सिर्फ रोल नंबर चेंज के, लास्ट को मैंने शेखर कर दिया. सो सेम मार्क्स आ चुके. स्टेप 4 कंप्लीटेड एंड फिफ्थ कनेक्शन, एवरीथिंग इज कंप्लीटेड. सो इज दिस क्लियर टू एवरीबडी? यस सर. इट इज अ वेरी सिस्टमैटिक थिंग वी हैव डन. एंड नाउ टुमारो सेशन विल बी अपडेटिंग द रिकॉर्ड एंड डिलीटिंग द रिकॉर्ड. सो आफ्टर अपडेटिंग how the record will be displayed, and after deleting also will be displaying the record on a screen. Tomorrow itself will be completing with the database connectivity, and I am expecting that you should go for ample number of examples. Tomorrow we'll discuss for any number of lot many number of examples. अभी ये रन टाइम में हमने देखो, हमने ये आउटपुट बहुत सही तरीके से निकाला है. हमने यहाँ पर बच्चों के टोटल मार्क्स और ये दिखाए. सो अगर हमें जो रिजल्ट भी चाहिए तो आई कैन यूज लाइक दिस ऑल्सो. मार्क्स ऑफ सो सब्जेक्ट मार्क्स, तो आउटपुट आप किसी तरीके से अच्छा भी बना सकते हैं कि देयर इज नो प्रॉब्लम अबाउट दैट. सो प्लस S1, सो सब्जेक्ट 1 प्लस सब्जेक्ट 2 प्लस S2 प्लस, मैं कॉपी करता हूँ हमेशा, सब्जेक्ट 2 सब्जेक्ट 3 दैट इज S3 सब्जेक्ट 4 S4 सब्जेक्ट 5 S5 सब्जेक्ट 6 S6 और दिस इज क्लोजिंग. सर सब्जेक्ट 3 S3 S1 S2 S3 ओके सब्जेक्ट 3 4 दिस इज 4 5 दिस इज 5 सॉरी 5 S4, S5 and S6. ओके, यहाँ तक हमारा काम खत्म हो चुका है. आई विल क्लोज दिस वन विद पुट इन पैरेंथेसिस स्लैश ओवर देयर. सो सब्जेक्ट मार्क्स 1, 2, 3 एवरीथिंग विल बी डिस्प्लेड. सो हम यहाँ पर बताएंगे सब्जेक्ट 1. तो आपको आउटपुट किस तरीके से चाहिए, यू कैन पुट द नेम ऑफ सब्जेक्ट ऑल्सो, नो इशू. तो हमने सेव कर दिया. यहाँ पर मैं थोड़ा रिकॉर्ड चेंज कर देता हूँ. रिकॉर्ड नंबर 8, 7 विजय विनीत. ओके, विल चेंज सम मार्क्स लाइक 55 हियर, इट शुड बी 76. ओके, एंड आई एम रनिंग दिस प्रोग्राम. So plus यहाँ पर है. So see, I am getting the result like this. So subject 1, 2, 3, 4 ये सब सब्जेक्ट के मार्क्स मुझे मिल चुके हैं, एंड आई एम टोट कैलकुलेटिंग टोटल बेस्ड ऑन द मार्क्स एंड डिस्प्लेइंग द रिजल्ट इन द फॉर्मेट ऑफ परसेंटेज. तो यू कैन क्रिएट जस्ट लाइक दिस, यू कैन क्रिएट एनी सेट ऑफ एग्जांपल्स
and you can implement different types of database connectivity programs for inserting and displaying. So from today we have completed inserting part of your database, and apart from that we have integrated with the displaying also. So after inserting, we have displayed the record on the screen. So if you find any problem, you can speak now.